तो हमारा जो नेक्स्ट स्टेप है ना वो है इसके इंजेक्टर। तो इंजेक्टर हम लोग ऐसे नहीं चेक कर सकते इधर, इसके लिए मुझे इंजेक्टर खोलने पड़ेंगे। इलेक्ट्रिक मैंने चेक किया, उसका इलेक्ट्रिक आ रहा है, इंजेक्टर में इलेक्ट्रिक का कोई फॉल्ट नहीं है। तो आई हैव डाउट मे बी दिस कार, इसके इंजेक्टर स्टक हो गए हैं। तो चेक करते हैं, फिर इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो डालेंगे।